हेलो फ्रेंड्स, आज मैं बनाने जा रही हूँ दही चिकन। तो उसके लिए मैंने 1 किलो चिकन ली हूँ। इसको अच्छे से धो के मैंने रख ली हूँ। तो दही चिकन बनाने के लिए मैंने 250 ग्राम दही ली हूँ और उसमें ये जाएंगे मसाले। ये धनिए के पत्ते हैं और 4 मीडियम साइज प्याज इस तरीके से छोटे छोटे मैंने बारीक कट कर ली हूँ। और उसमें ये मसाले जाएंगे 2 चम्मच अदरक लहसुन पेस्ट है, 1 चम्मच काली मिर्च पाउडर, गरम मसाला पाउडर, नमक है और ये 2 तेज पत्ते, जीरे, बड़ी इलायची, 5 सूखी लाल मिर्च, ये 15 काली मिर्च के दाने और ये छोटे छोटे 3 टुकड़े दालचीनी। इससे पहले मैं चिकन और दही मिक्स करती हूँ। और इसमें ये जाएंगे मसाले, गरम मसाले, नमक, ये अदरक लहसुन पेस्ट और काली मिर्च पाउडर, और इसको मैं अच्छे से दही लगा के अच्छे से मिक्स करती हूँ। इसमें अच्छे से मसाले लग गए हैं, दही और ये सब मसाले। तो इसको मैं साइड में रखती हूँ। पैन गरम हो चुका है तो उसमें मैं 4 चम्मच तेल ऐड करूंगी। एक किलो चिकन है, उसके हिसाब से 4 चम्मच तेल बराबर है। तेल गरम हो चुका है तो उसमें ये जो खड़े मसाले हैं ये ऐड करूंगी। और ये जो बारीक कटे हुए प्याज थे ये ऐड करूंगी। और इसको सॉफ्ट होने तक इस तरीके से मैं इसको भूनूंगी। ज्यादा गोल्डन नहीं करने का, ब्राउन। इस तरीके से प्याज अभी तैयार हो जाएगा। भून रही हूँ मैं स्लो फ्लेम पे। और इस तरीके से अगर दही चिकन बनाएंगे तो बहुत ही मजेदार बनेगा, बहुत ही टेस्टी बनेगा। और प्याज इस तरीके से रेडी हो गया। देखिए, इसको मैं ज्यादा ब्राउन नहीं की हूँ। तो ये दही चिकन अभी मैं ऐड करूंगी। इसमें पानी जरा सा भी नहीं डालूंगी, ये दही और चिकन के पानी से ही रेडी हो जाएगा। और इसको मैं 10 मिनट स्लो फ्लेम पे रखूंगी, फिर दिखाती हूँ। 10 मिनट स्लो फ्लेम पे मैंने पकाई। कांदा भी अच्छे से गल गए हैं, चिकन भी अच्छे से गल गए हैं। यह देखिए, अच्छे से टूट रहे हैं चिकन। पानी मैंने कुछ भी नहीं डाली है, दही और चिकन के पानी से ही पका हुआ है। तो इसको मैं हाई फ्लेम पे भूनूंगी। चिकन भी टूट रहे हैं अच्छे से। अभी मैं थोड़ा सा धनिया पत्ता ऐड करूंगी। इसको हाई फ्लेम पे ही पकाऊंगी, ये खुश्क हो जाए। जो एक्स्ट्रा पानी है दही चिकन के, तो लगभग ये रेडी हो गया दही चिकन। तेल भी ऊपर आ गए हैं और जो अदरक के लहसुन के कच्चेपन भी निकल गए हैं, अदरक लहसुन के। देखिए, तो थोड़ी सी मैं इसमें ग्रेवी रखूंगी, ज्यादा नहीं। थोड़ा सा मैं पानी ऐड करती हूँ।
बस 2 मिनट और रखूंगी इसको और ये तैयार हो जाएगा। चिकन पहले से ही गल चुका है दही के पानी से। तो ये रेडी हो चुके हैं। ये अच्छे से पक गया है देखिए, और ये बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो इसका गैस का फ्लेम मैं ऑफ करती हूँ और इसकी प्लेटिंग करती हूँ। चिकन बनके रेडी हो चुका है। तो एक बार जरूर ट्राई करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें। इसको रोटी के साथ खाएं, ब्रेड के साथ, सभी के साथ बहुत अच्छा लगता है। बहुत ही मजेदार बना है, एक बार जरूर ट्राई करें। खाने में बहुत ही टेस्टी है। तो एक बार जरूर ट्राई करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें।